मी सानिका रॅरीकर एम एन न्यूज मध्ये आपल्या सर्वांचे मनापासून स्वागत लोणावळ्यात पाऊस सुरू झाला की पर्यटकांची मोठी गर्दी होत असते लाखो पर्यटक विहाराचा आनंद घेण्यासाठी दरवर्षी येत असतात त्यामुळे लोणावळ्यात वाहतूक कोंडी होत असते वर्षविहारासाठी येणाऱ्या पर्यटकांना त्याचा आनंद लुटता यावा आणि स्थानिक नागरिकांना त्याची शांतता भंग होणार नाही यासाठी लोणाळो उपविभागाचे पोलीस अधिकारी आयपीएस सत्यसाई कार्तिक यांनी एम एमएनयूशी बोलताना आवाहन केले बघा या काय म्हणाले सत्यसाई कार्तिक कार्तिक उपविभागीय पोलीस अधिकारी लोणावळा लोनावला में मॉनसून सीजन अभी स्टार्ट होने वाला है तो लोनावला के नागरिक और बाहर से जो तो पर्यटक आने वाले हैं लोनावला उनको कोई तकलीफ ना हो और वो लोनावला के मौसम का आनंद ले उसके लिए पुलिस प्रशासन के, के तरफ से हम लोग ने पूर्ण तैयारी किया है जिस प्रकार लास्ट ईयर मॉनसून सीजन में हम लोग स्वयं सेवक और लोनावला के नागरिक और पुलिस मिल एक अच्छा

उनको दिया जाएगा तो उनको हम इसके लिए बंदोबस्त के लिए यूज कर सकते जिस प्रकार लास्ट ईयर एक नया इनिशिएटिव स्टार्ट किए थे लोनावला पुलिस स्वयंसेवक सिटी और ग्रामीण भाग में ग्रामीण पुलिस स्टेशन के भाग में उनको यू उनका मदद लेके हम लोग ने ट्रैफिक का नियोजन किया उसी प्रकार इस बार भी हमारे पास सौ के आसपास स्वयं सेवक इनरोल किया है बंदोबस्त के लिए उनका मीटिंग लेके उनके उनको आ, इंस्ट्रक्शंस और ट्रेनिंग प्रोवाइड किया गया है पुणे ग्रामीण के ट्रैफिक ब्रांच और लोनावाला सिटी और ग्रामीण पुलिस के तरफ से उसके साथ कंसर्न डिपार्टमेंट्स जैसे आरडी एमएसआरटीसी और लोनावाला म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन सारे कंसर्न डिपार्टमेंट के साथ एक जॉइंट सर्वे और मॉनिटरिंग किया गया है कि क्या-क्या नियोजन करना चाहिए जैसे लोनावाला म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन के साथ ना डॉक्यूमेंट के बांगरवाड़ी से शिवाजी महाराज चौक लोनावला सिटी में वहां पे एक वन वे स्टार्ट किया है अभी वीकेंड और नॉर्मल डेज में भी उसको इंप्लीमेंट किया जाएगा उसके साथ ऑड uh, इवेंट पार्किंग लोनावला सिटी के अंदर हम लोग इम्प्लीमेंट कर रहे हैं उसका सक्सेस दे के हम लोग उसको परमानेंटली इम्प्लीमेंट करने के लिए सोचेंगे फिर इसके साथ मैकडॉनल्ड जो स्क्वायर मॉल है अपने पास स्क्वायर मॉल के सामने भी जो पार्किंग का नोटिफिकेशन भी एजेंसी के एजेंसी की तरफ से निकाला गया है कि वहाँ की वहाँ कोई पार्किंग नहीं हो सकती फिर उसके साथ आई को बार बार इंस्ट्रक्शंस आई और एम को दिया है कि लोनावला ओल्ड तो पुणे मुंबई हाईवे जो लोनावला से पास होती है तो वहाँ पर इंक्रोचमेंट्स निकालने के लिए उनको बार बार पुलिस प्रशासन के तरफ से और कोर्ट कमेटी के तरफ से भी उनको इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। उसके साथ आ, सारे हाथ गाड़ी और जो बोर्ड्स बैनर्स रोड पे लगे हैं उनको भी हम लोग क्लियर कट इंस्ट्रक्शंस रेटिंग में दे रहे हैं कि वो रोड पे नहीं रुकना चाहिए और ट्रैफिक को ट्रैफिक में वो कोई प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करना चाहिए उनको अपने रेस्ट्रिक्टेड एरिया से बाहर हो अपने बैनर्स और हाथ गाड़ी रख सकते हैं और लोगों को ट्रैफिक को तकलीफ नहीं देना चाहिए इसके साथ वोशी डैम की तरफ आ, दोनों साइड बुशी डैम की तरफ जो सहारा ब्रिज से बुशी डैम की तरफ जो रोड जाती है वहाँ पे दोनों साइड साइड्स में आ, पार्किंग नो पार्किंग का बैनर्स और फ्लैक्स बोर्ड लगाए गए हैं और एल के तरफ से वो नोटिफिकेशन भी निकाला जाएगा जगह जगह पे हम लोग जैसे जो चौक पॉइंट्स है उनको आइडेंटिफाई किया है जैसे एवन गैरेज पॉइंट फिर पॉइंट ऐसे बहुत सारे पॉइंट्स आइडेंटिफाई किए हैं वहाँ पे स्पीकर्स का इंस्टॉलेशन कर आ, कर रहे हैं एल और पुलिस प्रशासन के तरफ से ताकि वहाँ पे हम लोग पर्यटक और नागरिक को हम लोग दे सकते हैं मेरे Uh, सारे लोनावला नागरिक लोनावला के नागरिक और जो भी पर्यटक लोनावला में आने वाले हैं मानसून सीजन में उन सभी को एक क्लियर कट इंस्ट्रक्शन है कि पुलिस प्रशासन को आप मदद कीजिए जो रूल्स और लॉस है उनको आप पालन कीजिए और कोई मतलब गुल्लटबाजी ऐसे चीजों में आप इन्वॉल्व मत मत होना क्योंकि उल्लटबाजी को हम लोग हैंडल करने के लिए उल्लटबाजी पथक लोनावला सिटी में और लोनावला ग्रामीण में पुलिस स्टेशन में हम लोग ने डिप्लॉय किया है जो भी उल्लटबाजी में इन्वॉल्व होंगे उनके ऊपर कठोर कार्रवाई होगी इसके साथ टोइंग वैन का उपयोग जैसे लास्ट ईयर से किया जा रहा है उसी तरह टोइंग वैन का उपयोग किया जाएगा और जो भी ट्रैफिक के वायलेशन करेंगे उनके ऊपर कठोर कार्रवाई होगी सभी को यही विनंती है कि आप रूल्स और लॉस को फॉलो कीजिए और लोनावला के मौसम का आनंद लीजिए और पुलिस प्रशासन को मदद कीजिए धन्यवाद जय हिंद जय आशा स्थल घड़मोड़ पहाड़ी एम एन न्यूज न लाइक शेयर और सब्सक्राइब करायला विसरू ना धन्यवाद